दोस्तों क्या होगा यदि इस लीवर किंग का मुकाबला भारत के पवन साहू से करा दिया जाए, तब इन दोनों में कौन जीतेगा? चलो देखते हैं। सबसे पहले लीवर किंग जो खाने में जानवरों का कच्चा मांस खाता है और मेढक खाता है, और ये दिन में 10 से 12 घंटा वर्कआउट करके अपने बॉडी को काफी ज्यादा मजबूत बना लिया है, और ये रोजाना 2 से 3 घंटा बर्फीले पानी में अपने बॉडी को रिलैक्स करता है। वहीं पर भारत के पहलवान पवन साहू जो रात दिन एक करके अपने बॉडी को काफी ज्यादा मजबूत बना लिए हैं। दोस्तों ये खाने में बिल्कुल शुद्ध और शाकाहारी भोजन करते हैं, और ये 2 चलते हुए बाइक को आसानी से रोक लेते हैं, और पवन साहू अपने आधे से ज्यादा कमाई को गरीबों में बांट देते हैं। गजब यार, इनके लिए 1 लाइक तो बनता है।